फ्रेंड, वेलकम बैक। आज मैं एक टूर पे आया हूँ, छोटा सा टूर है जो मुंबई के एकदम करीब है। न्यू मुंबई के अंदर आया है, जिसका रेलवे स्टेशन है खारघर, जो सिर्फ यहाँ से 3 किलोमीटर की दूरी पर है। और मुझे जाना है जिस जगह का नाम वो है पांडवकड़ा। वो रहा पांडवकड़ा, जो कैवेस भी है और वाटरफॉल भी है। जो वाटरफॉल की हाइट है 107 मीटर कुछ है। तो मैं तो फ़िलहाल बाइक पर आया हूँ मुंबई से, मुझे 30 किलोमीटर कुछ लगा, 1 घंटा। और दोस्तों एक बात बता देना चाहता हूँ कि मैं इधर 2 महीना पहले भी आया था। तो ये जो नदी है वो बारिश के कारण भर गई थी और 3-4 जन की कुछ लड़की लोग की डेथ हो गई थी। तो पुलिस लोगों ने ऐसे भी बैन कर दिया था। तो मैं इस बार फिर से ट्राई करके आया हूँ। अभी देखते हैं आगे पुलिस है कि नहीं। तो ये सफ़र धीरे धीरे शुरू करते हैं, चलिए।
अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जरूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को जरूर दबाएं।